अरे तो पापा की चेकबुक है, चलो नया फोन ले आता हूँ। पापा साइन करो इस पे। क्या है ये? नया फोन लेने जा रहा हूँ, साइन कर दो। 1 लाख रुपए? तूने तेरी औकात से ज्यादा पैसे नहीं भर दिए इसमें? अरे पापा तुम्हारे बाद ये सब मेरे ही तो है, कर दो साइन। मेरे बाद ना, मेरे जीते ही तो तेरे को एक फूटी कोड़ी नहीं दूंगा। ठीक है, आपकी ये इच्छा है तो यही सही। मम्मी क्या हो गया बेटा? मम्मी मेरे को नया फोन चाहिए और पापा चेक पे साइन नहीं कर रहा है। अच्छा, साइन कर रहे हो या तोड़ू करवा चौथ का व्रत?